आराम से आराम ये से क्या आराम से। आराम से अबे आराम से सालो ये क्या कर तोड़ दिया? अब दिया। तो मालिक हमें छोड़ेगा नहीं। अबे फुल्लू तेरे साथ काम करने में मुझे बहुत मजा आता है। अरे मालिक मैं कारीगर ही ये इतना क्या अच्छा हूँ। इधर से अबे उठा के साली कर ये क्या दिया। कर रहा है? तुझे यहाँ ले। से ईंट लाने के लिए किसने बोला? सारा काम खराब कर दिया। हाँ हाँ, और पीछे और पीछे और पीछे और आराम से अबे साले ठोक पूरी दिया। दीवार गिरा दी तूने। एक काम ढंग से नहीं होता। देखो इस बार कोई गलती नहीं होनी। अबे हरामखोरो, पकड़ो पकड़ो पकड़ो। अब तो ये पक्का ले। मालिक नौकरी से निकाल देगा। काम हो गया बेटा, नीचे आ जा। ये क्या? अरे हरामखोर, मेरी उंगलियों का तो भरता बन गया। चलो ना पापा, तुम तो फालतू में टेंशन ले रहे हो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक